जय श्री श्याम भक्तों। श्री घटोत्कच विवाह और श्री श्याम जन दूसरा और तीसरा सपना श्याम चरित्र श्याम जगा भक्तन हितकारी जहाँ पूरा श्याम बिहारी मोरी लाल बड़ा बलकारी कलयुग का है भवहारी धर्मराज और सब ही भ्राता सब खुशी सनवाया को बड़ा सुहाया घटोत्कच को गले लगाया धर्मराज वचन सुनाया हम सबको तुम अति प्यारे सबके बहनों के प्यारे ऐसी माता है तेरी नगरी तो सुनाओ बातें सगरी देव झुंड शीश के वचन सुनाओ वन को जाना चाहती माता करने को भोलेनाथ आज्ञा चाहती है सभी की मनसा यही है निज जन्म की मैं संदेश लेकर आया माता ने प्रणाम कहाया चरण वंदना हाथ ने भेजी है मेरे साथ आज्ञा सबकी चाहती करने तक पूजा कहे युधिष्ठिर कृष्ण से वाणी बहुत है ज्ञान कुल अपने पर प्रीत है उसकी करती कीर्ति बड़ी ही सबकी अपने समय पुत्र बनाया करना सत्कर्म सिखाया विलगपति से तरुणाई में और तपस्या करनाई में पुत्र सहारे जीवन काटे मन का कष्ट कभी ना पाते पूजा पाठ करे धन रहना एकाकी जीवन में रहना योग्य पुत्र को बना लिया है अल्पकाल में सिखा दिया है धन्य हिडिम्बा वधू हमारी लगते सारे कुल को प्यारे शुद्ध घटोत्कच सबका प्यारा पांडव कुल का है उजियारा कहे युधिष्ठिर कृष्ण से अपने मन की बात वधू हिडिम्बा धन्य है धन्य उसका था विवाह योग्य हुआ पुत्र हमारा श्री कृष्ण तुम बनो सहारा कन्या कोई योग्य बताओ ये देवेंद्र सोच बताओ वधु विडम्बासी बतलाना सास बहू का जोड़ मिलाना हो चुकुल की और शिक्षित हो उच्च गुरु से वो दीक्षित हो हिडिम्बा को सुख देने वाली अनुसरण हो करने वाली घटोत्कच के संग में साजे देखे राजे और महाराजे वीरांगना और हो ज्ञानी जैसी वधु हिडिम्बा गानी कुल में जो उजियारा कर दे धर्म कर्म को और बढ़ा दे श्री कृष्ण तुम अंतर्ज्ञानी कृपया बताओ वधु सुज्ञानी सुनकर लगे गए सोचने श्री कृष्ण भगवान बंद नेत्र हैं कर लिए लगा लिया है मुझे दैत्य बड़ा बलवानी करने लगा था वो मनमानी मुझसे युद्ध किया था उसने मार दिया तब उसको मैंने मुर्गी पुत्री बड़ी सयानी वीरांगना सुंदर अभिमानी प्रतिशोध वह लेने आई मुझसे युद्ध करण वो धाई बहुत लड़ी वो मेरे साथ में हारी नहीं वो मेरे हाथ से मेरे हर हथियार को काटा खड्ग मेरा दो भाग में बांटा कामाख्या देवी की भक्त्या उसे हराना नहीं सरल था बड़े समय तक युद्ध चला था बस मेरा कोई नहीं चला था बड़ी भयंकर लगती थी वो रणचंडी सी दिखती थी वो क्रोधित वीरांगना धरचंडी का वेश लाल नेत्र तपता वर्ण खुले हुए थे केस सुदर्शन फिरे मैंने उठाया प्रगति कामाख्या महामाया बोली माधव नहीं मारना भक्त मेरी है नहीं ताड़ना पिता कष्ट से क्षुब्ध हुई है पितृहीन हो क्रुद्ध हुई है खड्ग बाण आयुध ये सारे
मेरी कृपा इसके रखवारे। क्षमादान इसे देना होगा, क्रोध नहीं सबर करना होगा। मैंने कहा सुबह इसे रोकिए, करे युद्ध बंदी से टोकिए। बोली सुबह, बोली तब माता कामाख्या, सुनो हे पुत्री काम कथन क्या। श्री कृष्ण को हरा न पाए, चरण पड़े वो आशीष पाए। भावी ससुर तुम्हारे हैं ये, पांडव कुल के भ्राता हैं ये। भावी का है लिखा हुआ, पांडव कुल ससुराल। वर्ण तुम्हारा जो करे, हो पांडव का लाल। बड़ी वीरांगना ज्ञानी कन्या, शरण नहीं कोई उसको वरना। वह उसी का करने वाली, वतन से कर दे उसे जो खाली। फिर बल से जो उसे हरावे, वही काम कंठ का पावे। जाओ तुम जीत के आओ, वधु मौज भी वर कर लाओ। जब वह प्रश्न करेगी तुझसे, ध्यान सहायता देना मुझसे। निश्चित विजय तुम्हारी होगी, काम कंठ का वधु बनेगी। कामाख्या का ध्यान लगाना, उनका आशीर्वाद पाना। देवी ने निर्देश किया था, उनका ही आदेश हुआ था। सबने आशीष वचन कहा है, घटोत्कच को पूजा किया है। गया प्राज्ञ ज्योतिषपुरे, घटोत्कच करे संकल्प। पहुंच गया उस क्षेत्र में, समय लगा अति अल्प। शोभा देख मन लगा है भरने, बड़े वेग से गिर रहे हैं। चातुर्दिक हरियाली छाई, खाली दया तनिक नहीं पाई। महलों की भी शोभा न्यारी, वृक्ष लताएं लग रही प्यारी। भांति भांति के फूल खिले थे, बड़ी सुगंध उड़ाए रहे थे। महक रहा था उपवन सारा, बिलग स्वर्ग से बड़ा ही न्यारा। बहु प्रकार की पंछी टोली, बोल रहे थे अपनी बोली। बहुत भव्य था वो निज मंदिर, वहाँ उपस्थित लोग भी सुंदर। बड़ी सुरक्षा लगी हुई थी, दास दासियां खड़ी हुई थी। बिना आज्ञा प्रवेश था वर्जित, घूम रहे सैनिक सुसज्जित। सुंदर वन के मध्य था अति विशाल महल। मुख्य द्वार पर कर्ण प्रवणा, प्रहरी रही ठहरे। सुनो सुंदरी मेरी बाता, दर्शन काम कंठा की चाहता। करो सूचना उनको जाकर, याचक खड़ा द्वार पे आकर। मैं हूँ दूर देश से आया, प्रणय कर्ण की मनसा लाया। हंसी जोर से महिला प्रहरी, मृत्यु निकट आई है तोरी। नरमुंडे जो लटक रहे हैं, द्वार की शोभा बढ़ा रहे हैं। सभी प्रणय चाहते थे आकर, हार गए इस महल में जाकर। क्यों तुम भी मरना चाहते हो, अब भी वापस जा सकते हो। प्रथम ज्ञान फिर छल बल, सबसे जीत नहीं पाओगे उससे। कंचन से है देह तुम्हारी, फिर क्यों गई है मति तुम्हारी। पुनः घटोत्कच ने कही, फिर वही मन की बात। कहने दासी चली गई, ले मन में संताप। मुख्य महल में घटोत्कच फिर हो गया प्रविष्ट। मोरी ने नमन किया, लगती थी वह शिष्ट। कर प्रणाम परिचय बतलाया, कारण को न यहाँ तक आया। प्रतिज्ञा से करो सवाला, व्याकुल में हल करने वाला। ऐसी जो कोई कथा सुनाए, जिसका अर्थ समझ नहीं पाए। मैं सोचती रहूं निरंतर, पर नहीं मिल सकूं मैं उत्तर। मानो कन्या किसी के जन्म में, उसी पर उसकी मर गई जननी। पिता ने लालन पालन कीना, समय ने उसको यौवन दीना।
हुई युवा कन्या जब तब ही कहने लगे अति सुंदर है सब ही। देख डोल गई नियति पितृ की, तुमची पुत्री मेरे मित्र की। पति धर्म में मुझे अपनाओ, मेरे किए का कर्ज चुकाओ। उस बलान जानी ने सत्य मान ली बात, पत्नी रूप में प्राप्त हो ले लिए फेरे चाव। कुछ दिन पर हुई कन्या उसके, उससे संबंध बताओ उसके। हुआ पिता या हुआ वो नाना, सोच समझ कर तुम बतलाना। लगी मौजवी बहुत सोचने, विचित्र कथा का मन में ध्यान बने। फल जब कोई समझ न आया, अपने विवेक को घूम घुमाया। हार समझ कर झपट पड़ी वो, खींच कटारी हुई खड़ी हो। था घटोत्कच पूर्ण सचेता, न जाने वहाँ क्या हो जाता। तीव्र गति से पकड़ कटारी, केस पकड़ धर मारी। हुई निढाल वह उठ नहीं पाई, लगा झुकने मूर्छा आई। आज मान करके वो बोली, मेरी प्रतिज्ञा पूर्ण होली। शरण आपके मैं रहूं, आप मेरे करता। वनराग कीजिए शीघ्र करे उद्धार। उठी मौरवी अंदर धाई, सखियां चाह सारी मिल करे आई। घटोत्कच कहने लागी, आप बने हैं बड़े सुभागी। राजकुमारी को हराया, हर्ष अति महलों में छाया। पढ़नेगी वह राजकुमारी, वधु बनेगी वो सुकुमारी। महलों में विश्राम कीजिए, भीतर चला राम कीजिए। आप अतिथि बने यहाँ के, हुआ देश महल में जाके। चला सुबह होकर मत वाला, देखत है सब देखन वाला। विवाह चार से होने लागे, कोई इधर कोई उधर है भागे। हो विवाह तो निज घर जाके, बड़े जनों का आशीष पाके। घटोत्कच कहने लगा, सुनो सुंदरी बात। करे विवाह निज धाम में, गुरुजनों के साथ। बहुधन धान्य और राज खजाना, दास दासियां ले जाना। चली घटोत्कच संग मौलवी, बहुजन साथ चले और भी। इंद्रप्रस्थ वो पहुँच गए हैं, स्वजनों के ओर चरण गए हैं। महारानी कुंती है आई, वधु को संग में गई ले भाई। सभी बहू को देख रहे थे, नर नारी सब निरख रहे थे। थी बड़ी सुंदर राजकुमारी, कोमल गाते लगे सुकुमारी। महलों में सब देखन धाये, भेंट सभी कुछ लेकर आए। बहुविधि सबने स्वागत कीना, नवाब मन ने आदर दीना। हर्ष भरा महलों में छाया, इस कृपा से शुभ दिन आया। गई मौलवी महल में करने को विश्राम, ये अपना स्वागत देख के मन को मिला आराम। द्विजता में उत्तम मुहूर्त बतावे, पुत्र घटोत्कच ब्याह करावे। कुंती और द्रौपदी आई, मिली वधु को मुख दिखलाई। मोहन आप कृपा से हमको, मिली मोहिनी वधु ये सबको। पांडव सब प्रसन्न हुए हैं, दोनों को आशीष दिए हैं। द्रौपदी भी तब आगे आई, गले वधु को लिए लगाई। मोद हो रहा मोरवी मन में, उलकन आ गई उसके तन में। कितना आदर हुआ यहाँ पर, बड़ी प्रसन्न थी ये सब पाकर। प्रीत रीत सब बहुत हुई है, तब कुंती ने बात कही है। अपनी माँ के पास सिधारो, अपनी माँ के पास सिधारो। वधु संग ले राज पधारो। निज जननी गृह पहुँच के, कहे घटोत्कच हाल। सब वृतांत विस्तृत कहा, कही है सगरी बात।
वधु विडम्बा ही लगाया, धन्य हुई मैं ये सुत जाया। है वीरांगना है अति ज्ञानी, मेरी बहु बड़ी सुमति सुजानी। कृष्ण आपका यह उपकारो, कृष्ण आपका यह उपकारा, मैं मानो प्रसाद तुम्हारा। मेरे कुल को पालनहारी, मेरे कुल को पालनहारी, मुझे हृदय से भी अति प्यारी। रीत निभाएगी मेरे कुल की, रीत बढ़ाएगी तपबल की। तुम का माँ क्या माँ की, अब पुत्री है तुम इस माँ की। अपना ये वनराज समारो, संगपति के इसे उभारो। तुम ही वधु और बेटी तुम ही, मेरी तो हो सब कुछ तुम ही। पुनः पुनः उसे कंठ लगाती, मोर भी मन को बड़ा सुहाती। अपनी माँ की ही तरह कर रही वह व्यवहार, मिले सास सबको यही, मिले सभी को प्यार। सुनो वधु मुझको है जाना, आने का नहीं है ठिकाना। सुनो वधु मुझको है जाना, आने का है नहीं ठिकाना। तुमको सब कुछ देखना होगा, गृहस्थ नियम को निभाना होगा। अपने कुल की मर्यादाएं चूक नहीं कोई होने पाए। ज्ञान सभी का करना होगा, मुझे भरोसा देना होगा। पश्चाताप न होने पाए, धर्म सहित ही धर्म निभाएं। सावधान तुम्हें रहना होगा, सजग विवेकी बनना होगा। राज्य जीव सब पुत्र हमारा, उसके हैं हम पालनहारा। कष्ट नहीं उन्हें होने पाए, चाहे प्राण हमारे जाए। राज्य करण की सीख दे, हिडम्बा गई वनवास। रजधानी और राज्य का, रजधानी और राज्य सबे पुत्र सब वधु के पास। रजधानी और राज्य सबे पुत्र वधु के पास। महारानी जी चली गई है, मोर भी मन से खिन्न हुई है। और कुछ दिन वो रह जाती, मैं भी माँ की ममता पाती। सास नहीं थी निज जननी सी, देव कृपा से मुझे मिली थी। कितना मुझको मन से चाहती, बार बार हृदय लगाती। करना है आदेश का पालन, रहूं सतर्क करूं परिचालन। नहीं कष्ट उन्हें होने पाए, भले ही पूरा जीवन जाए। मेरी तपस्या और धर्म है, सास की आज्ञा मेरा कर्म है। बड़े जतन से याद रखूंगी, माँ की जो बर्ताव करूंगी। मेरा जीवन रहे समर्पित, मेरा सब कुछ करूंगी अर्पित। मोर भी मन में ठान ली सभी सास की बात। धर्महीन सभी जात है, धर्म से धीरज जात। प्रणय प्रसंग सुनाने लागा, ये मृग नैनी मैं सौभागा। मिली मुझे तुम जीवन संगिनी, सफल हुई है मेरी करनी। सब इच्छा से तुष्ट हुआ मैं, तुमको पा संतुष्ट हुआ मैं। शब्द नहीं वर्णन करने को, शेष नहीं कुछ भी पाने को। मिला आप सा पति बलशाली, नहीं मुझसे कोई भाग्य वाली। धर्मराज से मेरे ससुर हैं, धर्मराज से मेरे ससुर हैं। वरदहस्त श्री कृष्ण कुमार है, कुलश्रेष्ठ पांडव की निशानी, आर्यवर्त की। कुलश्रेष्ठ पांडव की निशानी, आर्यवर्त की मैं बहु रानी। धन्य हो गई यह कुल पाकर, पढ़ूं चरण जगदम्ब के जाकर। मोरवी अति प्रसन्न थी, घटोत्कच के साथ। पल पल बीते बरस गए, बीत गए दिन रात।
मुक्त नीरधारी, जहाँ प्रेम वहाँ श्याम बिहारी। मोरी लाल बड़ा बलकारी, कलयुग का है भाव बयारी। चंचल मन तन उड़ने लागा, विचलित मन घबराने लगा। समझ न आई कोई स्थिति, हो गई कैसी यह परिस्थिति। विचले मन उबकाई आवे, खान पान कुछ भी नहीं भावे। सासू माँ भी पास नहीं है, अतः पति से जाए कहिए। तुरंत की राज वैद्य बुलवाए, अनगिनती गारिंदे आए। देगिन दशा वैद्य बदलाई, हुआ देश बजे सहनाई। लहर खुशी की दौड़ गई थी, समझ मोर भी शर्मा गई थी। नगर ढिंढोरा बजने लगा, महल माली सजने लगा। सभी तरफ खुशियाँ हैं छाई, गली गली में धूम मचाई। घटोत्कच से मोर भी कर रही मन की बात, देवी करे हो आप सा, हो जाओ भी मेरा तात। श्याम सदा भक्त नीलगारी, जहाँ प्रेम वहाँ श्याम बिहारी। मोर लाल बड़ा बलगारी, मोर लाल बड़ा बलकारी, कलयुग का है भव बिहारी। जय श्री श्याम भक्तों, सब्सक्राइब कर देना।